बिल्कुल फ्री है, बिल्कुल फ्री है। अस्सलाम वालेकुम। खास मोबाइल, खास प्रोडक्ट, खास कस्टमर्स के लिए आज हम एक खास ऑफर लेके आए हैं फूड पांडा और इनड्राइव वालों के लिए। इन भाइयों के बेचारों के मोबाइल जो है वो बारिश की वजह से खराब हो जाते हैं। तो हम जितने भी फूड पांडा वाले भाई हैं जो फैसलाबाद के अंदर ही उनको ऑफर है, हम उनको फ्री गिफ्ट देंगे, बिल्कुल फ्री गिफ्ट देंगे, जिससे वो अपना मोबाइल की हिफाजत कर सकते हैं बारिश के पानी से। और जो लोग पहले आएंगे उनको पहले मिलेंगे। और जितने फूड पांडा और इनड्राइव वाले भाई हैं वो मेरे अकाउंट को फॉलो कर लें, मेरी पोस्ट को रीपोस्ट करें और मेरे यूट्यूब के चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो जो भी पहले आएगा उसे ये कवर जो है फ्री गिफ्ट दिया जाएगा। और उसके अलावा जब ये खत्म हो जाएंगे तो हम टाइप सी की केबल भी उन्हें फ्री देंगे। ये फूड पांडा और इन ड्राइव वालों के लिए बिल्कुल फ्री है, बिल्कुल फ्री है। तो आप तशरीफ लाएं खास मोबाइल, हरम सिटी प्लाजा, नए रेक सिटी, सत्याना रोड, फैसलाबाद।